कोविड-19 के बाद लगभग सभी ने काढ़ा पीने के महत्व को समझ लिया है। तो आज हम आपके लिए आयुष मंत्रालय द्वारा बताए गए काढ़े की रेसिपी को शेयर करेंगे। इस काढ़े को पीने से आपकी रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ जाएगी। ये काढ़ा पीने की सलाह हमें दी गई है। इस काढ़े को आप सर्दी खांसी होने पर पी सकते हैं। यह काढ़ा बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग सभी के लिए है। इसे कैसे बनाना है और इसका सेवन कब और कैसे करना है ये मैं आपको बताती रहूंगी, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं 4 लोगों के लिए काढ़ा बनाकर बताती हूँ। 4 लौंग डालेंगे, यह भी बहुत गुणकारी है। अब हम यहाँ पर 1 दालचीनी का टुकड़ा लेंगे। पानी की मात्रा अनुसार 6 से 7 काली मिर्च लेते हैं। अब हम इसमें इलायची के बीज डालेंगे। दालचीनी इम्यूनिटी बढ़ाने में सबसे ज़्यादा हेल्प करती है और सर्दी खांसी में भी यह लाभदायक है। अब सभी सामग्री को इस तरह से कूट कर लेते हैं। इसे बस हल्का सा क्रश करके लेना है और बच्चों के लिए भी आप इसे ज़रूर बना सकते हैं। उसके लिए खास टिप है। और कुछ तुलसी के पत्ते, आप जितने तुलसी के पत्ते लेंगे उतना अच्छा है। एक इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आप इसमें 1 चम्मच अजवाइन भी डाल सकते हैं। मैं बिना अजवाइन के ही बना रही हूँ। इस काढ़े के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बिल्कुल भी गर्मी हो जाएगी ये मत सोचिएगा, क्योंकि अभी ये पीना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वायरस बहुत ज़ोरों से बढ़ रहा है। काढ़े से हमारी इम्यूनिटी बहुत बढ़ जाएगी। सबसे पहले हमने यहाँ पर पानी लिया है, 3 कप पानी लिया है, यानी कि 750 ml हमने यहाँ पर पानी लिया है। इसे हमने उबालने के लिए रख दिया है। अब ये जो पाउडर हमने बनाया है इसे हम हमारे उबलते हुए पानी में डाल देते हैं। आप 1 साल से ऊपर के बच्चों के लिए ये काढ़ा दे सकते हैं। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हल्दी डालेंगे। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो आप उसे कद्दूकस करके डाल सकते हैं। हल्दी एंटीबायोटिक होती है, इसलिए काढ़े में ज़रूर डालें। 1/4 चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। ये चाय पत्ती बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप बच्चों के लिए ये काढ़ा बना रहे हैं तो चाय पत्ती डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर हम इसे उबालेंगे ताकि जो सामग्री हमने डाली है उसका पूरा अर्क हमारे काढ़े में उतर जाएगा और हमें इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। सर्दियों में या फिर जब भी सीज़न चेंज होता है तो सर्दी खांसी, गले में खराश ऐसे प्रॉब्लम्स आते हैं। और आप देख सकते हैं जितना अर्क आना था आ चुका है। इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे और अब हम इसमें 1 चम्मच शहद डालेंगे। अगर आप चाहें तो गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन शहद ज़्यादा गुणकारी होता है। दो साल के बच्चों को आप आधा कप दे सकते हैं। अब हमने गैस तो बंद कर दिया है, इसे छान कर लेते हैं। पूरे परिवार के सदस्यों को आप ये काढ़ा दें और खुद भी पिए। स्वाद ऐसा है कि आप चाय पीना भूल जाएंगे। अगर मसाला बच जाए तो इसे आप दूध डालकर मसाला चाय भी बना सकते हैं।
काढ़ा ज़रूर ट्राई करें और आपको कितना फ़ायदा हुआ ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।